हाय फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए माय यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है टीपू। आज हम टोयोटा हाइस के ब्रेक के बारे में बात करेंगे। इसका दोनों चक्का जाम हो जा रहा है और इसमें से धुआं निकलने लगता है। इतना हेवी इसका ब्रेक पकड़ लेता है डिस्क को। तो हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। पहले हमने दोनों चक्का को खोल लिया। ये सिर्फ मैं आपको दिखाने के लिए चक्का खोला हूँ क्योंकि इसका प्रॉब्लम मुझे मालूम है। तो पहले मैं इसका दोनों चक्का का कैलिबर को और पिस्टन को चेक कर लेंगे फ्री है कि नहीं, किस लिए पकड़ता है। तो फ्रेंड, इसका मैंने चेक किया हूँ, दोनों बहुत अच्छा काम कर रहा है, कैलिबर, पिन, पिस्टन। तो मुझे इसका सिलेंडर का कमी लग रहा था, तो मैंने इसका सिलेंडर रिप्लेस करूँगा अभी। तो फ्रेंड, अभी हम सिलेंडर चलिए खोलते हैं इसको। इसी का कमी है क्योंकि अक्सर गाड़ी में सिलेंडर का ही कमी रहता है, ब्रेक सिलेंडर का ही कमी रहता है, इसलिए चक्का जाम होता है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे अभी चेंज करता हूँ। तो पहले मैं पूरा खोल लूँगा। ये पाइप है, ये पाइप क्लच सिलेंडर में जाता है। तो अभी हम खोलते हैं इसको। तो फ्रेंड, अभी मैंने पूरा बोल्ट वोल्ट जितना पाइप ऊपर हर चीज़ खोल लिया। तो अब इसे बाहर निकालते हैं। तो फ्रेंड, अभी मैंने सब चीज़ खोल के अब सिलेंडर बाहर निकाल ले रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड, ये लीकेज भी है सिलेंडर थोड़ा, और ये सिलेंडर अंदर एक बार पुश होने के बाद बाहर नहीं निकलता, इसलिए दोनों साइड का चक्का जाम हो जा रहा है। तो ये नया सिलेंडर मैंने लेके आया हूँ, ब्रेक सिलेंडर। तो हम इसका ऊपर का डब्बा नहीं आया है इसके साथ, तो हम अभी जो पुराना सिलेंडर है उसका डब्बा भी हम इंस्टॉल करेंगे इसमें। तो फ्रेंड, हम इसमें पुराना डब्बा अभी इंस्टॉल कर लिए हैं। ये पुराना था, इसका मैं ऊपर का डब्बा खाली निकाल के इसमें लगा दिया हूँ। तो चलिए अब हम गाड़ी में इसे इंस्टॉल करते हैं। तो फ्रेंड, अभी मैंने इसको इंस्टॉल कर दिया हूँ। पाइप उप सब चीज़ लगा होगा के पूरा रेडी कर दिया हूँ इसको। चलिए हम इसमें पहले ब्रेक ऑयल डालते हैं इसको। ब्रेक ऑयल पूरा फुल कर लेंगे। उसके बाद हम इसका एयर निकालेंगे। इसमें एयर पाइप का नहीं निकालेंगे तो फिर पंडिल हार्ड नहीं होता है, इसलिए हम इसका एयर पहले निकालेंगे। तो फ्रेंड, हम ये कैलिबर का भी एयर निकालेंगे। इधर ये निप्पल है ना, 10 का पाना लगेगा इसमें। और फर्स्ट हमको ऊपर से एयर निकालने का है। फर्स्ट हमको पहले ऊपर से एयर निकाल लेंगे दोनों पाइप से। एक आगे की तरफ जाता है, एक पीछे की तरफ। तो फर्स्ट हमें ऊपर से एयर निकालना। फ्रेंड, मैंने एयर वर सब चीज़ निकाल के अभी रेडी कर दिया हूँ गाड़ी को। अब हम इसका टेस्ट ड्राइव करने जाएंगे। कैसा है? एकदम जोर से मारो ब्रेक। तो फ्रेंड, ब्रेक बहुत अच्छा भी काम कर रहा है। पहले तो गाड़ी हिलती नहीं थी, इतना नीचे का सिलेंडर ब्रेक को, चक्का को पकड़ के रखता था। अभी
बहुत फ्री चल रही है। सही है। ब्रेक भी वो लाइट आ रहे जबरदस्त लग खूब रहा है। प्रॉब्लम करा देखा वो लाइट। ओके फ्रेंड, गुड बाय।